जो भी चाहिए Z5 ऐप पर बस Z5 ऐप डाउनलोड कीजिए और फ्री में देखिए कभी भी कहीं भी। पर आंटी ये तो शादी की हुई थी ना, इनफैक्ट करण ने सबके सामने अनाउंस किया था कि वो मोनिशा से शादी करेगा। What's wrong with you, Sharon? करण कुछ भी अनाउंस कर देगा और हम उसकी बात मान लेंगे। करण हमारा बेटा है, हम नहीं चाहते कि उसकी लाइफ बर्बाद हो, और ये लड़की उसकी पूरी जिंदगी बर्बाद कर देगी। हमने करण को बहुत समझाने की कोशिश की लेकिन करण किसी की बात नहीं सुन रहा। फिर हमने अपने अपने तरीके से करण को कन्विंस किया और फाइनली करण को ये बात रियलाइज हुआ, उसे ये रियलाइज हुआ कि ये लड़की उसके लिए सही नहीं है। तब तक बहुत देर हो चुकी थी, शादी आज ही है और हम नहीं चाहते कि ये शादी हो। लेकिन आंटी करण ने प्रॉमिस किया है। शर्लिन एक बात बताओ, तुम किसकी साइड हो, हमारी या इस मोनिशा की? शर्लिन तुम इस घर की होने वाली बहू हो, करण तुम्हारा होने वाला देवर है। मैंने जैसे ही बात छेड़ी तुम्हें मुझे सपोर्ट करना चाहिए, पर तुम तो एक प्रॉमिस के पीछे पड़ गई हो। मुझे समझ ही नहीं आता कि तुम्हारे दिमाग क्या चल रहा है, पता नहीं क्या सोचती रहती हो। I'm sorry, आंटी, I will support you. आप मुझे बताइए कि मैं क्या करूं। शर्लिन कुछ सोचो, कोई आइडिया बताओ ताकि इस मोनिशा और करण की शादी ना हो, प्लीज। I have a fantastic idea. आंटी मैंने सुना है कि अगर फैमिली में किसी की डेथ हो जाती है तो शादी एक साल के लिए पोस्टपोन हो जाती है। अगर ऐसा कुछ हुआ ना तो आज तो शादी हो ही नहीं पाएगी, फिर हमारे पास पूरा एक साल रहेगा, तब तक हम कोई ना कोई रास्ता तो निकाल ही लेंगे। कैसा ये आइडिया? भयानक। What's wrong with you, Sharlin? इस शादी को रोकने के लिए मैं अपने घर में से किसी को मार डालूं? नहीं, जानती हूं करीना आंटी, आप ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकती, इसीलिए तो ये आइडिया दिया मैंने आपको। कोई मरे ना मरे, कम से कम मेरी जान तो छूटेगी आपसे। ओ गॉड, ये लोग तो शादी रोकने की बात कर रहे हैं, पृथ्वी को बताना पड़ेगा। थैंक्स अ लॉट एवरीवन, अब फोटो सेशन बंद करते हैं क्योंकि मेरे होने वाले हस्बैंड ने आप सबके लिए स्नैक्स ऑर्गेनाइज किया, वो भी लॉन में। तो आप एक काम करें, आप जाके खाएं और जैसे ही मेरी चूड़ा और कलीरे की सेरेमनी शुरू होगी मैं आपको दोबारा बुला लूंगी। ओके, यहाँ मेरी बलि चढ़ रही है और ये प्रीता गायब है। जिस दिन इसकी बलि चढ़ेगी ना मैं भी गायब हो जाऊंगा।